अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, ये जो आप सामने ट्रेन देख रहे हैं ये 17 अब मिलत एक्सप्रेस है और जिसकी लीडिंग पे है आज GU40 लगा हुआ है। GU40 9028। सो ट्रेन अपने राइट टाइम पे है। आज GMU की जगह GU40 लगा हुआ है। तो ये कराची से लाला मूसा जाने वाली रेगुलर एक्सप्रेस है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़।